मोहब्बत इलाही घर कर जाती है, फिर उसके लिए पैसा, मालो दौलत, ऐशो इशरत कोई मायने नहीं रखती। सब मोहब्बतें उसके लिए बेकार हो जाती हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको अल्लाह के ऐसे आशिकों की दास्तानें सुनाएंगे। उन आशिकों में हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अल्लाह की मोहब्बत में बेइंतहा खूबसूरत लड़की से निकाह न करने का वाकया और पैगंबर अय्यूब अलैहिस्सलाम के दिल में अल्लाह की मोहब्बत का वाकया आपको सुनाएंगे, जिसको सुनकर आपका ईमान ताजा हो जाएगा। फिरौन की बांदी का मोहब्बत इलाही में तकलीफ बर्दाश्त करने का वाकया, एक बादशाह के बेटे का अल्लाह की मोहब्बत में ऐश व इशरत कुर्बान करने का वाकया, एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु